Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications. And this is absolutely free. अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी पुराने से पुराना नज़ला ज़ुकाम, फालिज और लकवा को जड़ से ख़त्म करने का लाजवाब नुस्खा। नज़ला ज़ुकाम तमाम बीमारियों की जड़ है। इसके इलाज में कोताही नहीं करनी चाहिए। जिसको दायमी नज़ले की शिकायत रहती है वो तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला रहता है। हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताएंगे जिससे सिर्फ 3 से 4 दिन के इस्तेमाल से पुराने से पुराना नज़ला ज़ुकाम भी दूर हो जाएगा इंशाल्लाह। बल्कि इस मर्ज से हमेशा के लिए निजात भी मिल जाएगी। दिमाग का रुका हुआ मवाद छींके आकर लग खारिज हो जाएगा। नुस्खा बनाने और इस्तेमाल करने का तरीका। रोगन रीठा नज़ला ज़ुकाम के लिए मुफीद है। पोस्ट रीठा यानी रीठे की बीज 2 तोला, नीम की दमोरी 2 तोला, लाहौरी नमक 2 तोला। इन सबको आधा किलो पानी में रात को भिगो कर रखें और सुबह इन सबको आग पर पकाएं। जब पानी आधा रह जाए तो इसमें 250 ग्राम रोगन सरसों यानी सरसों का तेल मिलाकर फिर पकाएं। और जब सिर्फ तेल रह जाए और पानी बिल्कुल जलकर ख़त्म हो जाए तो इसको आग से उतार लें। मरीज़ को दिन में 3 दफ़ा सुंघाते रहें। फालिज, लकवा, शकीका, असाबा वगैरह अमराज का मुफीद इलाज है। इसके अलावा अगर किसी की कुव्वत शामा ज़ाय हो चुकी हो यानी इसको कोई बू न आती हो तो इसको भी फ़ायदा हो जाता है। जिस शख्स को हर वक्त सुस्ती और नींद आती रहती हो इसके लिए भी बहुत मुफीद है। नुस्खा। पोस्ट रीठा यानी रीठा के बीज, स्याह मिर्च हम वजन लेकर बारीक पीस लें और मरीज़ को रोज़ाना थोड़ी सी सुंघाया करें। इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा।